लोकसभा मतदारसंघाच्या निवडणुकीत बहुजन समाज पार्टीचा जहूरबाई जमजम यांनी केला उमेदवारी अर्ज दाखल धुळे लोकसभा निवडणुकीत मालेगाव शहराचे शैक्षणिक संस्थाचे चेअरमन गेल्या पस्तीस वर्षापासून गोरगरिबांना न्याय देण्यासाठी झटणारे बहुजन समाज पार्टीचे अधिकृत उमेदवार जहूरबाई जमजम धुळे लोकसभेच्या विकासासाठी शेतकऱ्यांना न्याय देण्यासाठी आपली उमेदवारी अर्ज आज मान्य जिल्हाधिकारी अभिनय गोयल यांच्याकडे दाखल केले आहे उमेदवारी अर्ज दाखल करताना त्यांच्या सोबत बहुजन समाज पार्टी जिल्हा अध्यक्ष आनंद सैंदाने जिल्हा सचिव विजय भामरे सोहेलबाई जमजम आसिफबाई जमजम तसेच कार्यकर्ते होणाऱ्या संख्येने उपस्थित होते यावेळी जहूरबाई जमजम जम यांनी प्रसार माध्यमांशी संवाद साधला आहे या मालेगाव विधान लोकसभा हलके से मैं उम्मीदवारी कर रहा हूं जहूर भाई जमजम जम बी पार्टी की तरफ से मैं तमाम लोगों से गुज़ारिश करता हूँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इनसे गुजारिश करता हूँ कि आपने आज तक जिन लोगों के भी वोट दिया है आपके वोट का उपयोग सही ढंग से नहीं हुआ है मैं आपको ये वादा करता हूँ कि आपका जो वोट है वो बहुत कीमती है आप जब वोट देने जाए तो सोच और समझ कर वोट दीजिए और ये वोट इसलिए दीजिए कि इस देश का और हमारे आने वाली नस्लों का कुछ अच्छा हो उनको नौकरी मिले उनको शिक्षा मिले इसको ध्यान में रखते हुए वोट दे और हमारी जो पार्टी है ये देश की तीन नंबर की पार्टी है बहुजन समाज पार्टी और इसका जो एजेंडा बहुत साधारण और बहुत अच्छा है और इसकी सोच बहुत अच्छी है सारे समाज को लेकर चलने की मैं यही गुजारिश करता हूँ कि अगर दलित मुस्लिम ओ और अभी आदिवासी ये तमाम लोग एक साथ आ जाए तो संसद में जो है तकरीबन हमारे 300 सौ खासदार चुन कर जा सकते हैं और जिसके 300 सौ खासदार चले जाएंगे उस समाज का कोई बाल बीका भी भी नहीं कर सकता यही मकसद लेकर हम आवाम के सामने जा रहे हैं मैं तमाम आवाम से गुजारिश करूंगा कि आप हाथी के निशान पर वोट देकर दिलाकर खुद अपने भविष्य का सुनहरी भविष्य का इंतजाम करें आज बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार जहुर भाई जमजम जम। यांना आपण मोठ्या संख्येने हत्तीसमोरील बटन दाबून बाबासाहेबांचा निळा झेंडा आणि हत्तीनिशानी ही संसदेमध्ये पोचवावी हीच अपेक्षा मी आपल्या सर्वांच्या माध्यमातून